अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड, आज हम आपको बताएंगे इंजन के पार्ट्स के नाम कि इंजन के पार्ट्स के क्या क्या नाम हैं और इनके क्या क्या काम है। तो वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको ये कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके, और साथ में बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलें, आज हम आपको इंजन के पार्ट्स के बारे में बताते हैं कि इंजन के पार्ट्स के क्या क्या नाम है और इनका क्या क्या काम है। तो चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले ये यूरो गाड़ी है। यूरो गाड़ी के इंजन के पार्ट्स के बारे में हम आपको बताते हैं। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं यहाँ से। एयर क्लीनर, ये रहा इसका एयर क्लीनर। ये पाइप लगा हुआ है यहाँ से यहाँ तक एयर क्लीनर है इसका। एयर क्लीनर के ऊपर ये लगे हुए हैं सेंसर। ये एयर क्लीनर का सेंसर लगा हुआ है, ऑक्सीजन सेंसर इसको बोलते हैं। इसका काम होता है कि इंजन के अंदर अगर कोई आवाज़ आए तो कोई मसला हो तो अंदर गाड़ी की लाइट जलाता है। ये ऑक्सीजन सेंसर है, ऑक्सीजन सेंसर बोलते हैं। ये इसका ऑक्सीजन सेंसर है। और ये एयर क्लीनर रहा, ये एयर क्लीनर के साथ लगा हुआ होता है। ये रहा यहाँ तक एयर क्लीनर, इसको बोलते हैं बटरफ्लाई। बटरफ्लाई इसको बोलते हैं, हमारी ज़बान में तो इसको बटरफ्लाई बोलते हैं, और भी बहुत से नाम हैं इसके। तो मेन्यू पार्ट भी बोलते हैं इसको। इसके साथ ये एक्सीलेटर लगा हुआ है, इसको एक्सीलेटर बोलते हैं। यहाँ पे ये इसके साथ ये देखें, ये एक्सीलेटर है, इसको एक्सीलेटर बॉडी भी बोलते हैं। तो इसके ऊपर ये भी सेंसर लगा हुआ है, ये भी हवा का सेंसर है। इसका भी इंजन के स्टार्टिंग के साथ ताल्लुक़ है। और ये साथ में एक्सीलेटर बॉडी का सेंसर लगा हुआ है साथ इसके, ये एक्सीलेटर को कंट्रोल रखता है। और उसके बाद इसकी ये रही प्लग वायर, यहाँ पे इनको बोलते हैं प्लग वायर। ये वाली भी प्लग वायर है, ये भी प्लग वायर है। और इनके नंबर का भी मैं आपको बताऊंगा। ये रहा इनकी ऑटो फायर जो होता है, इसका ऑटो फायर होता है 1, 3 और 2। यहाँ से हम आपको बताते हैं। ये रही 1 नंबर, ये सामने 1 नंबर है। ये 3, 1 के बाद 3 और 2, इसका मतलब है 1 के बाद आप उस्ताद दूसरी वाली में यहाँ पे 3 लगा दें। 1 के बाद 3 पे फायर करेगा, 3 यहाँ पे लगानी है आपने, और ये 2 यहाँ पे लगानी है। और उसके बाद ये चीज़ें हो गई। ये रहा इसके नीचे, ये देखें इसका फाइन बिल्ट, इसको फाइन बिल्ट बोलते हैं। ये नीचे आप देखें, इसको फाइन बिल्ट बोलते हैं। ये अगर टूट जाए तो गाड़ी गर्म होने लग जाती है, और इसके वजह से गाड़ी हीट हो जाएगी और जनरेटर काम करना छोड़ देगा। फाइन बिल्ट ये टूट जाए, और इसके ये बोलते हैं इसको जनरेटर। जनरेटर का काम होता है गाड़ी की बैटरी को चार्ज करना, चार्ज। ये जनरेटर रहा इसका नीचे, ये आगे लगा हुआ है मेरान का, ये जनरेटर है। उसके बाद ये जो इसके साथ ये वाली पुली लगी हुई है, ये वाली इसको बोलते हैं वाटर बॉडी की पुली, वाटर बॉडी है ये। और वो नीचे इसके और एक पुली लगी है, वो मेन पुली है। इनको बोलते हैं टाइमिंग शील्ड। ये जो है इसके अंदर टाइमिंग बेल्ट होता है, इसके इंजन को स्टार्ट करने के लिए जो टाइमिंग बेल्ट होता है। और ये जो ऊपर लगा हुआ है जिसको ये बोर्ड लगे हुए हैं, इसको बोलते हैं टिपट कवर। टिपट कवर बोलते हैं, इसका नाम टिपट कवर है। इसके अंदर इंजन के टिपट वगैरह होते हैं। और ये जिसके साथ प्लग वायर लगी होती है इसको बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटर। ये ऊपर कप लगा हुआ है, नीचे वाला डिस्ट्रीब्यूटर, ये वाला जो है जिसके साथ ये कप लगता है इसको डिस्ट्रीब्यूटर बोलते हैं। ये ऊपर डिस्ट्रीब्यूटर कप है। तो उसके बाद फिर हम आपको ये बताते हैं, इसका रहा ये वाला मास्टर सिलेंडर, इसको बोलते हैं मास्टर सिलेंडर। इसमें ब्रेक आयल है, ब्रेक का काम करता है। ये सब गाड़ियों के सेम ही होता है, ब्रेक मास्टर सिलेंडर ही बोलते हैं। तो ये इसके ऊपर जो कुछ निशान दिए हुए हैं, ये यहाँ तक ब्रेक आयल होना चाहिए, यहाँ से ऊपर ब्रेक आयल नहीं होना चाहिए क्योंकि ऊपर से गिरता है। फिर ये जो निशान दे, ये 2 निशान है, ये वाला, ये इससे ऊपर ब्रेक आयल नहीं होनी, इसको मास्टर सिलेंडर बोलते हैं। इसका काम अगर इससे ब्रेक आयल ख़त्म हो जाए तो ब्रेक ख़त्म हो जाती है। ये आपको लाजमी चेक करना चाहिए 15 दिन के बाद, 20 दिन के, महीने के बाद, ये लाजमी चीज़ है। और ये पीछे जो इसको बोलते हैं, इसके पीछे इसको बोलते हैं वाइपर मशीन। ये जो बारिश में आप वाइपर चलाते हैं, ऊपर ये वाइपर लगे हुए हैं, ये वाइपर चलेगी आपको दिखाते हैं, इसको वाइपर मशीन बोलते हैं। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं, ये कोयल लगी हुई है, इसको बोलते हैं कोयल, करंट कोयल, जो इंजन को करंट देती है स्टार्ट करने के लिए। ये इसकी प्लग वायर है यहाँ तक लाने के लिए, ये कोयल होती है मेरान की। तो और ये साथ में लगी हुई हैं कुछ रिले स्टार्टिंग के लिए, कुछ सलफ मारने के लिए, कुछ गाड़ी को स्टार्ट करने के लिए ये रिले इसकी लगी हुई, कोई पंखे के लिए ये भी एक रिले लगी हुई है, इसको रिले बोलते हैं। तो चलें, उसके बाद ये रहा इसका सल्फ, इसको बोलते हैं सल्फ। सल्फ के काम है गाड़ी को स्टार्ट करना। जब कभी कहीं आपकी गाड़ी अगर सल्फ मारना छोड़ दे, अगर आपकी गाड़ी कहीं पे सल्फ मारना
छोड़ दे तो आपको मैं छोटी सी ट्रिक बता दूँ, सलफ मारना छोड़ दे तो सलफ ना मार रही हो, बाकी सब कुछ कर रही हो लेकिन सिर्फ सलफ ना मार रही हो, तो आपके पास धक्का लगाने के लिए भी कोई ना हो, धक्के पे भी स्टार्ट नहीं कर सकते हो। तो आपने पता है क्या करना है, आपने यहाँ से ये वाली तार उतारनी है, किसी चीज़ से लोहे की किसी चीज़ से यहाँ टच करना है आपने, स्विच ऑन करके यहाँ से यहाँ पे टच करना है तो गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी, डायरेक्ट स्टार्ट हो जाएगी। ये डायरेक्ट सलफ मारने के लिए, इसमें करंट आना बंद हो जाए, कोई प्रॉब्लम हो जाए रास्ते में, आप अकेले हो, तो यहाँ से यहाँ आपने टच करना है। ये आपको मैं और करीब करके दिखाता हूँ। ये यहाँ पे ये छोटा सा क्लिप है ना, ये वाला, ये यहाँ से यहाँ पे आपने टच करना है सलफ के साथ, तो ये स्टार्ट हो जाएगी। ये वाली तार उतार के ये डायरेक्ट स्टार्ट हो जाएगी सलफ। अंदर से चाबी ख़राब हो जाए, चाबी गुम हो जाए, चाबी ना हो, आपने डायरेक्ट यहाँ से स्टार्ट करना है। और उसके बाद ये रहा मेरान का क्लच। ये इसी ने मुझे वीडियो में पूछा भी था कि क्लच ऊपर नीचे कहाँ से करना होता है। ये रहा इसका क्लच एडजस्ट करने की जगह। ये जो है नट आगे लगा हुआ है, इसको आप लूज़ करेंगे तो क्लच नीचे हो जाएगा पेडल। अगर आपके गियर नहीं लग रहे, अड़ के लग रहे हैं, ठीक से नहीं लग रहे, आवाज़ दे रहे, तो आपने इस नट को टाइट करना है। ये रेडिएटर के जो नीचे है इसको बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना, 2-3 चूड़ियाँ इस तरह टाइट कर देना। ये देखें इस तरफ सीधे हाथ पे टाइट करना है। उल्टे हाथ पे आप करेंगे, अगर बहुत ज़्यादा ऊपर आ जाए तो नीचे आपने कैसे करना है, इसको लूज़ करना है तो नीचे आ जाएगा क्लच। इसकी क्लच केबल है, इसको क्लच ब्रैकेट भी बोलते हैं ये वाला। और ये केबल रही इसकी, ये वाली केबल यहाँ जा रही है ये। और ये रही इसकी स्पीड मीटर केबल, यहाँ पे लगती है स्पीड मीटर केबल भी। ये रही इसकी, इसको बोलते हैं स्पीड मीटर केबल। ये इसकी स्पीड मीटर केबल रही। और उसके बाद ये इसका फ़ैन आ गया, पंखा जिसे बोलते हैं, ये पंखा, इसको पंखा बोलते हैं। ये पीछे मोटर लगी हुई, आगे ये पंखा लगा हुआ प्लास्टिक का। ये इसको बोलते हैं ऊपर वाला जो पानी का पाइप है, होस पाइप बोलते हैं। ये ऊपर वाला होस पाइप इसको बोलते हैं, मेरान का ऊपर वाला होस पाइप, इसके ऊपर चढ़ा हुआ ये क्लिप। और ये जो नीचे लगा हुआ वो भी नीचे वाला होस पाइप उसको बोलेंगे। तो ये जो इसका मुकम्मल है, ये वाला, ये वाली जो चीज़ है इसकी, ये गेयर, इसको गेयर बॉक्स बोलेंगे। ये वाला गेयर बॉक्स है। और ये पूरा मुकम्मल गेयर बॉक्स यहाँ से होता है। ये जगह रही, आधा गेयर बॉक्स होता है और आधा इंजन होता है। तो यहाँ पे जो इसके एक्सल लगते हैं, ये वाला एक एक्सल इस साइड से लगा हुआ, दूसरा एक्सल दूसरी साइड से लगता है। तो ये जो ऊपर वाला हिस्सा है, यहाँ से ये देखें, यहाँ से ऊपर वाला हिस्सा है जो हेड बोलते हैं इसको, नीचे सिलेंडर होता है, ऊपर ये हेड, ये इसका हेड रहा। और यहाँ ये नीचे 3 लगे हुए हैं इंजेक्टर। एक ये इसको फ्यूल इंजेक्टर बोलते हैं, ये रहे फ्यूल इंजेक्टर, ये भी फ्यूल इंजेक्टर रहे। ये देखें, ये नीचे 3 इंजेक्टर होते हैं इसके। तो अगर इनमें करंट आना बंद हो जाए तो ये गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। ये रहा इसका ये वाटर सेंसर, ये जो लगा हुआ है इसके साथ बॉडी के, एक्सीलेटर बॉडी के साथ नीचे लगा हुआ है इसको। और ये रही इसकी एक्सीलेटर वायर, ये एक्सीलेटर, ये EFI गाड़ी है, EFI की एक्सीलेटर वायर है, ये इसको एक्सीलेटर वायर बोलते हैं। और ये जो पीछे ये डब्बा सा लगा हुआ है, ये जो पेट्रोल टैंकी से गैस आती है, ये पेट्रोल टैंकी गैस के लिए लगा हुआ है। इसकी गैस यहाँ इसमें आती है और इंजन में इसकी गैस जाती है इस तरह से। तो और ये रही बैटरी इसकी, ये इसका अर्थ रहा और ये इसका प्लस। जब भी आप बैटरी को चेक करें या लगाएं, और आपने इसको प्लस को इस तरफ लगाना है, जो सलफ पे गई होगी तार सलफ पे लगती है, ये प्लस है, और ये माइनस बॉडी के साथ लगती है। और अगर आपने पानी चेक करना हो तो आपने यहाँ से खोलना है, ये देखें, इसको खोल के आपने पानी को चेक कर लेना है। इसमें ये आपने पानी यहाँ चेक करना है, अगर इसमें पानी है तो ठीक है, नहीं है तो उसमें पानी आपने लाजमी डालना है। ये 15-20 दिन या 1 महीने 2 महीने के बाद आपने लाजमी पानी चेक करना है। यहाँ पे वाटर लेवल भी लगा होता है लेकिन इसका नज़र नहीं आ रहा यहाँ पे, तो इससे भी आप चेक कर सकते हैं। यहाँ तक होना चाहिए, यहाँ से ऊपर पानी नहीं होना चाहिए। आपने सब में चेक करना है, किसी में खुशक तो नहीं है। खुशक हो तो आपने पानी किसी प्लास्टिक की चीज़ से इसमें डाल देना है। कोई भी पानी आप डाल सकते हैं, ज़रूरी नहीं तेज़ाब हो। तो ये इसकी पानी की बोतल रही रेडिएटर की। ये पानी अगर कम हो जाए, रेडिएटर में पानी जाता है इससे। ये रहा रेडिएटर कप। तो नेक्स्ट और कोई वीडियो आपको चाहिए हो तो उसके बारे में, आप नीचे वाले पार्ट्स के बारे में भी हम आपको इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। ये वीडियो कुछ थोड़ी लंबी हो जाती है फिर, तो कोई बात हो पूछनी हो तो आप कमेंट्स में हमें पूछ भी सकते हैं। तो आपको वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर भी कर दें ताकि दूसरे